कौन है अंकुश इसे मैं भी नहीं पहचानता हूं, पर सरोवर के किनारे कंठ में जो जल रही है उस तृषा उस वेदना को जानता हूं। आग है कोई नहीं जो शांत होती और खुलकर खेलने से भी निरंतर भागती है। रूप का रसमय निमंत्रण या कि मेरे ही रुधिर की वनी मुझको शांति से जीने न देती। हर घड़ी कहती उठो, इस चंद्रमा को हाथ से धरकर निचोड़ो, पान कर लो यह सुधा, मैं शांत होंगी, अब नहीं आगे कभी उद्भ्रांत होंगी। किंतु रस के पात्र पर ज्यों ही लगाता हूं अधर को, घूंट या दो घूंट पीते ही न जाने किस अतल से नाद है आता। अभी तक भी न समझा दृष्टि का जो पेय है वह रक्त का भोजन नहीं है, रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं है। टूट गिरती हैं उमंगें, बाहुओं का पाश हो जाता शिथिल है। अब प्रतिभ में फिर उसी दुर्गम जलधि में डूब जाता, फिर वही उद्विग्न चिंतन, फिर वही प्रच्छा चिरंतन। रूप की आराधना का मार्ग आलिंगन नहीं तो और क्या है। स्नेह का सौंदर्य को उपहार रस चुंबन नहीं तो और क्या है। रक्त की उत्तप्त लहरों की परिधि के पार कोई सत्य हो तो चाहता हूं भेद उसका जान लूं। पंथ हो सौंदर्य की आराधना का व्योम में यदि शून्य की उस रेख को पहचान लूं। पर जहां तक भी उड़ूं इस प्रश्न का उत्तर नहीं है। मृत्यु महदाकाश में ठहरे कहां पर, शून्य है सब और नीचे भी नहीं संतोष। मिट्टी के हृदय से दूर होता ही कभी अंबर नहीं है। इस व्यथा को झेलता आकाश की निस्सीमता में घूमता फिरता विकल विभ्रांत, पर कुछ भी न पाता। प्रश्न जो करता गगन की शून्यता में गूंज कर सब ओर मेरे ही श्रवण में लौट आता। और इतने में मही का गान फिर देता सुनाई, हम वही जग है जहां पर फूल खिलते हैं, दूब है शैया हमारे देवता की, पुष्प के वे कुंज मंदिर हैं जहां शीतल हरित एकांत मंडप में प्रकृति के कंटकित युवती युवक स्वच्छंद मिलते हैं। इन कपोलों की ललाई देखते हो और अधरों की हंसी यह कुंद सी, जूही कली सी, गौर चंपक यष्ट सी यह देह श्लथ पुष्पाभरण से स्वर्ण की प्रतिमा कला के स्वप्न सांचे में ढली सी। यह तुम्हारी कल्पना है, प्यार कर लो। रूप सी नारी प्रकृति का चित्र है सबसे मनोहर। ओ गगनचारी यहाँ मधुमास छाया है, भूमि पर उतरो कमल कर्पूर कुमकुम से कुटज से इस अतुल सौंदर्य का श्रृंगार कर लो। गीत आता है मही से या कि मेरे ही रुधिर का राग, यह उठता गगन में। बुलबुलों सी फूटने लगती मधुर स्मृतियां हृदय में। याद आता है मदिर उल्लास में फूला हुआ बन, याद आते हैं तरंगित अंग के रोमांच कंपन। स्वर्ण वर्णा वल्लरी में फूल से खिलते हुए सुख, याद आता है निशा के ज्वार में उन्माद का मुख। कामनाएं प्राण को हिलकोरती हैं, चुंबनों के चिन्ह जग पड़ते त्वचा में, फिर किसी का स्पर्श पाने को तृषा चीत्कार करती। मैं न रुक पाता कहीं, फिर लौट आता हूं पिपासित। शून्य से साकार सुषमा के भुवन में, युद्ध से भागे हुए उस वेदना विवल युवक सा, जो कहीं रुकता नहीं, बेचैन जा गिरता अकुंठित तीर सा सीधे प्रिया की गोद में। चूमता हूं धूप को, जल को, प्रसूनों पल्लवों को, वल्लरी को बाह भर उर्से लगाता हूं। बालकों सा मैं तुम्हारे वक्ष में मुंह को छिपाकर नींद की निस्तब्धता में डूब जाता हूं। नींद जल का स्रोत है, छाया सघन है, नींद श्यामल मेघ है, शीतल पवन है। किंतु जगकर देखता हूं कामनाएं वर्तिका सी बल रही हैं, जिस तरह पहले पिपासा से विकल थीं, प्यास से आकुल अभी भी जल रही हैं। रात भर मानो उन्हें दीपक सदृश जलना पड़ा हो, नींद में मानो किसी मर्देश में चलना पड़ा हो। फिर क्षुधित कोई अतिथि आवाज देता, फिर अधर पुट खोजने लगते अधर को। कामना छूकर त्वचा को फिर जगाती है, रेंगने लगते सहस्रों सांप सोने के रुधिर में, चेतना रस की लहर में डूब जाती है। और तब सहसा न जाने ध्यान खो जाता कहां पर।
सत्य ही रहता नहीं यह ज्ञान, तुम कविता कुसुम या कामिनी हो। आरती की ज्योति को भुज में समेटे मैं तुम्हारी ओर अपलक देखता एकांत मन में रूप के उद्गम अगम का भेद गुनता हूँ। सांस में सौरभ तुम्हारे वर्ण में गायन भरा है, सींचता हूँ प्राण को इस गंध की भीनी लहर से, और अंगों की विभा की वीचियों से एक होकर मैं तुम्हारे रंग का संगीत सुनता हूँ। और फिर यह सोचने लगता, कहाँ किस लोक में हूँ, कौन है यह वन सघन हरियालियों का, झूमते फूलों लचकती डालियों का, कौन है यह देश जिसकी स्वामिनी मुझको निरंतर वारुणी की धार से नहला रही है, कौन है यह जग समेटे अंक में ज्वालामुखी को चांदनी चुमकार कर बहला रही है। कौमुदी के इस सुनहरे जाल का बल तौलता हूँ, एक पल उड्डीन होने के लिए पर खोलता हूँ, पर प्रभंजन मत है इस भांति रस आमोद में, उड़ न सकता लौट गिरता है कुसुम की गोद में, टूटता तोड़े नहीं यह किस लयों का दाम, फूलों की लड़ी जो बंध गई खुलती नहीं है, कामनाओं के झकोरे रोकते हैं राह मेरी, खींच लेती है तृषा पीछे पकड़ कर बाह मेरी। सिंधु सा उद्दाम अपरंपार मेरा बल कहाँ है, गूंजता जिस शक्ति का सर्वत्र जय जयकार, उस अटल संकल्प का संबल कहाँ है। यह शिला सा वक्ष ये चट्टान सी मेरी भुजाएं, सूर्य के आलोक से दीपित समुन्नत भाल, मेरे प्राण का सागर अगम उत्ताल उच्छल है। सामने टिकते नहीं वनराज, पर्वत डोलते हैं, कांपता है कुंडली मारे समय का व्याल, मेरी बाह में मारुत गरुड़ गजराज का बल है। मर्त्य मानव की विजय का तूर्य हूं मैं, उर्वशी अपने समय का सूर्य हूं मैं। अंधतम के भाल पर पावक जलाता हूं, बादलों के शीश पर चंदन चलाता हूं, पर न जाने बात क्या है। इंद्र का आयुध पुरुष जो झेल सकता है, सिंह से बाहें मिलाकर खेल सकता है, फूल के आगे वही असहाय हो जाता, शक्ति के रहते हुए निरुपाय हो जाता, बिद्ध हो जाता सहज बंकिम नयन के बाण से, जीत लेती रूप सी नारी उसे मुस्कान से। मैं तुम्हारे वाण का बींधा हुआ खग, वक्ष पर धर शीश मरना चाहता हूँ। मैं तुम्हारे हाथ का लीला कमल हूँ, प्राण के सर में उतरना चाहता हूँ। कौन कहता है तुम्हें मैं छोड़कर आकाश में विचरण करूंगा। बाहुओं के इस वलय में गात्र ही बंदी नहीं है, वक्ष के इस तल्प पर सोती न केवल देह, मेरे व्यग्र व्याकुल प्राण भी विश्राम पाते हैं। मर्त्य नर को देवता कहना मृषा है, देवता शीतल मनुजंगार है। देवताओं की नदी में ताप की लहरें न उठती, किंतु नर के रक्त में ज्वालामुखी हुंकारता है। घूर्णियां चिंगारियों की नाचती हैं, नाचते उड़कर दहन के खंड पत्तों से हवा में मानवों का मन गले पिघले अनल की धार है। चाहिए देवत्व, पर इस आग को धर दूं कहां पर, कामनाओं को विसर्जित व्योम में कर दूं कहां पर। वन्य का बेचैन यह रसकोश बोलो कौन लेगा, आग के बदले मुझे संतोष बोलो कौन देगा। फिर दिशाएं मौन, फिर उत्तर नहीं है। प्राण की चिरसंगिनी यह वन्य, इसको साथ लेकर भूमि से आकाश तक चलते रहो। मर्त्य नर का भाग्य, जब तक प्रेम की धारा न मिलती आप अपनी आग में जलते रहो। एक ही आशा मरुस्थल की तपन में, ओ सजल कादम्बिनी सिर पर तुम्हारी छां है। एक ही सुख है और स्थल से लगा हूं, ग्रीव के नीचे तुम्हारी बाह है। इन प्रफुल्लित प्राण पुष्पों में मुझे शाश्वत शरण दो, गंध के इस लोक से बाहर न जाना चाहता हूं। मैं तुम्हारे रक्त के कण में समाकर प्रार्थना के गीत गाना चाहता हूं।